क्या आप जानते हैं, छींकते वक्त आपका दिल एक पल के लिए थम जाता है। जब भी आप छींकते हैं तो सिर्फ हवा ही नहीं निकलती, आपका दिल भी एक मिलीसेकंड के लिए रुक सा जाता है। यही वजह है कि लोग छींक के बाद धन्यवाद या ब्लेस यू कहते हैं, जैसे आपकी सलामती की दुआ दे रहे हो। घबराने की बात नहीं है, दिल पूरी तरह रुकता नहीं, बस थोड़ी देर के लिए उसकी रफ्तार धीमी हो जाती है। लेकिन यह एक आम जैविक प्रतिक्रिया है और बिल्कुल सामान्य। ऐसे ही फैक्ट्स के लिए जुड़े